अदरक 1 इंच का टुकड़ा, देसी अदरक हो तो ज़्यादा बेहतर है। शहद 4 खाने के चमचे। अदरक को बारीक चॉप कर लें। अब बर्तन में अदरक और शहद डालें, हल्की आंच पर 5 मिनट पकाएं। बर्तन में ही ठंडा होने दें। जार में भरें, फ्रिज में रखें। जब ज़रूरत हो तो 1 चाय का चमचा इस्तेमाल करें। हल्का नीम गर्म इस्तेमाल करें। शुगर के मरीज़ ये नुस्खा इस्तेमाल ना करें। गले की सोजिश, सर्दी और खांसी में मुफीद है।